सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले वीवो T4X 5G के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कैसे करोगे। यानी गाइस आवाज़ बढ़ाना चाहते हो तो आवाज़ कम आ रही है, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को यहाँ ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना है इस प्रकार से। जिसे स्क्रॉल करोगे साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने मिलता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस है। इसके बाद यहाँ नीचे देखने को मिल जाता है, थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करते हो ऑटो वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे है, ये बंद होगा। तो इसको खाली आपको ऑन कर देना। जब इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे वॉल्यूम 150% बढ़ेगा, बंद रहेगा तो 100% बढ़ता है। तो लेकिन यहाँ से हम ऑन करते थे, यहाँ पे देख सकते हैं 150% वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसके बाद ऊपर से यहाँ पे 4 ऑप्शन है वॉल्यूम बढ़ाने का। जो भी उसमें वॉल्यूम कम आता है रिंगटोन में, सब में यहाँ से बढ़ा सकते हो। हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट